हाय गाइस, तुम्हें मजा है। आज मेरे बाबू जो लाया है जो हम मुझसे खेल ले, ठीक है। हाय गाइस, इट्स मी मैत्री एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरा भाई आप लोग को इंट्रो दिया है। कैसा लग रहा है आप लोगों को? इसका छोटा देखिए, चोट वाला एक दांत टूटा हुआ। दिखाओ तो अपना टूटा हुआ दांत। ये देखिए, ठीक ही खुल गया इसका। क्यों? ऐसा नहीं। और ये अपना आज बोल रहा है कि इसका नया पॉ पेट्रोल का ये टॉयज़ आया है, तो ये इसको दिखाएगा आप लोगों को। इसने कहा है कि दीदी वीडियो बनाओ, मैं दिखाऊंगा, मुझे भी दिखाना है। तो मैंने इसका पहले माई फोर ईयर ब्रदर टॉय कार कलेक्शन का एक शॉर्ट डाला था, वो आप जाके देख सकते हैं। पहले तो चलो, सबसे पहले तुम अपना फेवरेट वाला निकालो। ये फेवरेट, ये कौन सा पपी है? ये है जुमा। ये ज़ूमा है। हाँ। ब्राउन कलर का पपी। ये किस कलर का है? ये है ऑरेंज। वाओ। ओके, दूसरा निकालो। ये कौन है? ये है रबर। गाइस, मुझे पता ही नहीं कि कौन कौन सा है, मैं ये कार्टून कभी देखी नहीं हूँ। और ये क्या बुलडोजर है? हाँ। ये कंस्ट्रक्शन पपी है। ओके, और एक और निकालो। ओके। अब ये पुलिस है, इसका क्या नाम है? इसका नाम जेस। चेस है नाम इसका। इसका तेज है। देखने दो, डिब्बे पे शायद हो। इसका नाम एक सेकंड फोकस करने दो। चेस है इसका नाम। हाँ। और ये कौन सा पप है? ये रॉकी। रॉकी। हाँ। ओके। और ये आई थिंक रिसाइकल पप है शायद। और ये कौन सा पप है? ये है मार्शल। वाह, ये तो डैल्मेशियन है। इसका क्या नाम है? इसका नाम मार्शल। मार्शल। वाह, कितना सुंदर रेड कलर का। और ये है कौन? ये गाय। स्काई। हाँ। ओके, और इसका ये घूमता है। हाँ। ओह वाह, मस्त है। तो बस इतना ही पपीज है? इसमें तो और है। इसमें तो ये कोई लड़का भी है। इसका क्या नाम है? इसका नाम राइडर। राइडर। ओके, आई एम अ राइडर। और इसका नाम? It's my cable. केबल। ओके, और यहाँ पे भी एक रोबोट वाला पपी है। हाँ। रोबो पपी है ये तो। और अरे, ये तो दिया ही नहीं है। ये रहता है लोग के साथ, मतलब रहती है। हाँ। हाँ। इसका क्या नाम है? इसका नाम एवरेस्ट। अरे, पहली बार मैंने पर्पल कुत्ता देखा है। हाँ। नाइस। इन लोग का ड्रेस रंगीन है, पर ये खुद ही रंगीन है, तो खुद ही पर्पल है। नाइस। चलो इसे वापस रख देते हैं। बाय करो सबको। बाय। लाइक करो। लाइक करो। लाइक। सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब। सरप्राइज नहीं, सब्सक्राइब। सब्सक्राइब। शेयर करो। शेयर। बाय बाय, लव यू। बाय बाय, लव यू। ठीक से खींचो ऐसे।